इसीलिए नहीं आ पा रहे थे 2 महीने से व्लॉग्स, क्योंकि शाबाश मेरे शेर शाबाश। मतलब सारा स्टेप सब कुछ हो चुका था भाई मेरा, बस थकी आ रहे, दुखी आ रहे, भाई बहन जा रहे हैं डूइंग ये अंटर पंटर वाली जॉब्स। हेलो एवरीवन, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप यू ऑल आर गुड एंड कीपिंग सेफ। दिस कुड बी अ स्पेशल वीडियो फर्स्ट बिकॉज इट्स माय 100th वीडियो, 100 फाइनली 100 वीडियोस हो गई हमारी, 100 व्लॉग्स। सेकंड आज ना मेरा रिजल्ट आ रहा है जिसके लिए मैं बहुत देर से वेट कर रही हूँ। मतलब आई एम लाइक आई डोंट नो, मैंने कहा मैं व्लॉग में कैप्चर करती हूँ बट आई डोंट नो हाउ आई फील। भाई मैं इतनी देर से इंतजार करती थी, मैं एक जगह ट्रायल के लिए गई थी और मेरा इतनी देर से ट्रायल चल रहा था, फिर मुझे लगा सुबह 7 बजे से 9-10 बजे ख़त्म हो जाएगा। फिर जैसे ही 10 बजने वाले थे उन्होंने बोला 12 बजे तक रुक जाओ। मैं कहा मैं तो रुक जाऊँगी पर मैं रिजल्ट के लिए कैसे वेट करूँ, और मेरे को पता था सुबह 8 बजे आ जाएगा। अब मैं फ्री हो चुकी हूँ, 12 बज चुके हैं, थोड़ी मेरी तबीयत ठीक नहीं। सो गाइज आई जस्ट केम फॉर अ वॉक इन द गार्डन। But wait, what is this? Oh my God, bro! Why are you sleeping here in the garden? Actually, since I came to Australia, I have been looking for an accommodation, but I didn't get any. So I'm living here. I'm sleeping here only. Oh my God, guys! Are you also struggling to find an accommodation in Australia? Just like this guy. Don't worry. I have got the perfect solution for you. Do you need a place that you can call home? I would like to introduce you all to Amber Accommodation. That will help you find the right accommodation for you guys. So guys, Amber Accommodation is available in 100 plus cities and in 21 plus countries. The best part is that it is budget friendly. I know being international students, it's hard to pay a lot of rent. So that's why they have got filters. You can find the right accommodation. Applying the right filters, which will be near your workplace or near your university. Sometimes we struggle hard to travel a lot as per our university schedule, and we have to go to workplace as well. So you can find an accommodation that perfectly suits your schedule. So guys, I know since a lot of students will be coming in the November intake, it is super important to book your accommodation before coming to a foreign country, and that's what we did as well. Before coming to Australia, we made sure that our accommodation is booked at least 1 month prior to coming to Australia, and that's what I would suggest you as well, because once you have landed in a foreign country, it's very difficult to find an accommodation, and that is where Amber will literally hold your hand so you can find the right accommodation for yourself. The process is super super easy. Like I mentioned before, make sure you check all the links in the description box below and book your accommodation so that you do not have to struggle when you land here in Australia or any other foreign country. मैंने इसके लिए इतनी मेहनत करी थी ना, आई कैन नॉट पुट इट इन वर्ड्स। लास्ट में जब पेपर के पास आ गया था ना भाई, मैंने बहुत घिसाई करी, मतलब कुछ नहीं किया मैंने 2-2.5 महीने, आई वॉज जस्ट स्टडिंग। मैंने दिन में 10-11 घंटे पढ़ाई करी है, पता है 11-11 घंटे। Shit यार, so good यार। Finally, guys, we did it. This is me. और ये सिर्फ और सिर्फ
शानू की वजह से हो पाया, मेरी फैमिली की वजह से, क्योंकि उन्होंने इतना सपोर्ट किया ना, आई स्वेयर 2 महीने मैंने कुछ काम नहीं किया भाई, कुछ काम नहीं किया। मान्या भी नहीं थी यहाँ पे, सब कुछ शानू ने किया यार। वो बंदा मेरे को सुबह छोड़ के आता था, मुझे रात को 12 बजे लेने आता था वो लाइब्रेरी। वी डिड इट ब्रो, रिजल्ट गाइस, पास हो गए हम लोग, पास हो गए, पास हो गए, यही। इट्स अ हैप्पी डे, इट्स अ एक्सेप्ट फॉर माय बैड थ्रोट, इट्स अ वेरी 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 स्पेशल डे एंड आई एम वेरी हैप्पी, क्योंकि अब मैं थक चुकी थी फोकट की जॉब्स कर करके, और अब मेरे को हो गया था कि बस भाई बस, मैंने फार्मेसी की डिग्री करी है तो यू नो ऐसा। हाँ मैं बता देती हूँ, अब तो मैं आपको धीरे धीरे बताती रहूँगी ना भाई, ये फार्मेसी का एग्ज़ाम था, कैप्स नॉलेज असेसमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसेज, और अपनी डिग्री वेरीफाई कराने के लिए, मतलब सारा स्टेप सब कुछ हो चुका था भाई, मेरा बस ये एग्ज़ाम रहता था और मेरे को बहुत स्ट्रेस था। तो मैं मम्मी को वीडियो कॉल कर रही थी फ़ोन से, बट नाउ आई हैव डिसाइडेड कि मैं लैपटॉप से करूँगी। थैंक यू थैंक यू, पागल है तू, ऐसे थोड़ी ट्रैप्ड है। मजाक कर रही थी मैं क्या, पहले मैं मजाक करूँगी उसके बाद बताऊँगी भाई। मैंने तो अभी, मैं इतनी देर से रिजल्ट का वेट कर रही थी, मैंने कहा रिजल्ट आएगा और उन्होंने मेरा ट्रायल इतनी देर का ले लिया, मेरे को लगा था 2-3 घंटे का होएगा भाई, इतना लंबा चला वो 12 बजे तक, मेरी तो घड़ी पे ही नजर थी। मेरा पैकेट फोन आया ना, मैंने कहा मम्मी ने पूछा ही नहीं, मैंने कहा क्या पूछूं, पता नहीं तू खुद ही बोलेगी जो बोलेगी, मैंने कहा पता नहीं मम्मी ने क्यों नहीं पूछा। फिर मैं थोड़ी देर बैठी रही, मैंने कहा मैं खुशी तो अपनी बांटना चाहूंगी पर मम्मी ने क्यों नहीं पूछा, मैं कहा मैं फोन करके बता देती हूँ। मैं क्या पूछूं है ना दीदी, जब तू खुद बोलेगी, तूने यही बोलना था। आपको बहुत बहुत मुबारक हो, दोनों पेपर क्लियर हो गए, पास पास हो भाई, मेरे तो दिल की धड़कन रुक गई थी, मैंने कहा हे भगवान। शानू को बता दिया, किसी को नहीं बताया, मैंने अभी देखा और अभी देखते ही मैंने फिर आपको फोन किया, फिर आपने नहीं पूछा, मैं कहा मैं क्या करूँ, फिर मैंने कहा नहीं मैं आपको फोन करके बताती हूँ। चलो गाइज, अब मैं बहुत देर से यहीं बैठी हूँ धूप में, इससे पहले मैं एक्सट्रीम मतलब पहचान में ही ना हूँ और बहुत ज्यादा टैनिंग हो जाए, मैं यहाँ से निकलती हूँ। और इसी बात पे मैं आप लोगों को ये भी क्लैरिफाई करना चाहूंगी कि गाइज सॉरी, इसीलिए नहीं आ पा रहे थे 2 महीने से व्लॉग्स, क्योंकि थोड़ा ज़रूरी हो गया था कि व्लॉग्स को साइड रख के मैं अपनी रियलिटी वाली लाइफ में, जिसमें मेरे पास जेन्युइनली यार आई वाज रियली यू नो सिक एंड टायर्ड ऑफ डूइंग ये अंटर पंटर वाली जॉब्स, और मेरे को तो पसंद नहीं आ रही थी भाई। पार्टी करेंगे, मूवी देखने जाएंगे, पर मूवी के लिए पैसे कहाँ से आएंगे। एक्चुअली भाई मैंने इस एग्ज़ाम के लिए थोड़ा ना जॉब को भी साइड कर दिया था, क्योंकि मुझे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत थी ना, मैंने 4-5 साल से पढ़ाई छोड़ रखी थी, मैं तो अंटर पंटर वाली ज़िंदगी जी रही थी कि मस्त मज़े मज़े करो, फिर मुझे पढ़ाई करनी पड़ेगी, तो उसके लिए मुझे जॉब को भी थोड़ा साइड ही रखना पड़ा। तो मैंने बहुत कम जॉब करी है, मतलब आप समझ लो बहुत कम करी ही नहीं है। अब मेरा बैंक अकाउंट खाली है और अब मेरा बैंक अकाउंट खाली है गाइस, और मैं $30 में सर्वाइव कर रहा हूँ, तो $30 में मैं अपनी मान्या और शानू की टिकट बुक करा दूंगी, $10-$10। मुझे पुश किया था कि ये पेपर दे, मतलब सारा कुछ स्टार्ट ही उन्होंने किया था भाई कि कैप्स का पेपर दे दियो, वहां जाके किस चीज की। हाँ मुबारक हो, क्लियर हो गया। कांग्रेचुलेशन।
थैंक यू आप ही की वजह से हो पाया। थैंक यू, नमस्ते चाची। राइट गाइस, सो आई एम ऑन द वे बैक होम। मैं बस 2-4 मिनट में पहुंच रही हूँ। एंड आई वॉज थिंकिंग, अब मैंने शानू से नहीं पूछा कि वो घर पे है या नहीं। अगर वो घर पे हुआ तो फिर मैं उसको घर पे जाके बता दूंगी, बट आई थिंक बहुत ही कम चांसेस है वो घर पे होएगा, क्योंकि अभी 1:30 बज रहा है। अगर वो घर पे नहीं हुआ, मेरे फ़ोन में ना 5% बैटरी है, तो मैं अपना फ़ोन चार्ज करूंगी, जल्दी से मैं रेडी होंगी और मैं उसके बाद उसको बुलाऊंगी, फिर बताऊंगी। तो फिर अभी देखते हैं, पता नहीं होगा या नहीं। A few moments later. तो भाई शानू घर पे ही है, गाड़ी खड़ी है, मतलब शानू भी घर पे ही है, वो नहीं गया उबर करने के लिए। ये रही अपनी गाड़ी, चलो फिर घर के अंदर चलते हैं और थोड़ा बहुत ड्रामा करके बताएंगे। मेरे पास एक गुड न्यूज़ है, पर मेरे पास एक बहुत ही एक्सट्रीम बैड न्यूज़ भी है। पर मेरे को जॉब मिल गई है, मेरे पास गुड न्यूज़। किधर? अभी जहाँ आज मैं ट्रायल के लिए गई थी, वहाँ मेरे को जॉब मिल गई। क्या बोलता? कहता ठीक है, अच्छा उसने मेरा 5 घंटे का ट्रायल लिया। फिर कहता चलो ठीक है, बढ़िया है। फिर वो कहता कि रख लूंगा, फ्राइडे को भी आ जाना। कैप्स का? वाओ, कांग्रेचुलेशंस। एक में निकली, दो में? एक रह गया। एक रह गया, हाय। सीटिक्स रह गया मेरा। उसको दोबारा से दे दे, छोटा सा। मान्या क्यों सैड? इतनी मेहनत करी थी भाई मैंने, मैंने सपने में नहीं सोचा था मेरा एक रह जाएगा यार सिर्फ। और मेरे को सीटिक्स की टेंशन थी और सीटिक्स ही रह गया यार। तूने भी इतनी मेहनत करी थी। सैंडविच क्यों खाना है पागल है क्या? चल पार्टी नहीं करनी। रिजल्ट आ गया मेरा, पास होगी मैं, मम्मी कसम पास होगी मैं। सच्ची में? हाँ दिखा। छी भाई, अपने सगे भाई को भरोसा नहीं है भाई। ये शानू पार्टी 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 यही। मुबारक को, तुमने इतनी मेहनत करी थी शानू, तुम्हारी मेहनत फल लाई। तुमने 2.5 महीने मेरे को इतनी पढ़ाई कराई। वो मेहनत फल लाई शानू, शाबाश मेरे शेर, शाबाश। पूरा पास हो गया था। तो गाइज मैंने शानू को भी कैप्चर कर लिया और मस्त जा रहे हैं अब हम लोग कहीं घूमने के लिए। शानू ने अपनी नींद पूरी कर ली है और मैं थोड़ा बहुत वॉक कराई, तब तक धूप निकली हुई है भाई आज मस्त। अब हम लोग कहीं खाने पीने चले जाते हैं, घूम फिर आएंगे। तो गाइज हम लोग जा रहे हैं कुछ खाने के लिए। हमने डिसाइड किया कि हम दोनों ही पिज्ज़ा खाना चाहते हैं, पर सीन ये है कि मुझे खाना है वुड फायर पिज्ज़ा। शानू बोल रहा है ला पोर्शिता चलते हैं। अब डाउट की बात यह है कि क्या हमें ला पोर्शिता में वुड फायर पिज्ज़ा मिलेगा या नहीं, बस ये मैं आपको अपडेट देना चाहती थी। तो गाइज इस दुनिया का सबसे वाहियात वुड फायर पिज्ज़ा खा के और बहुत ही बकवास क्या थे ये पोटैटो वेजीज खा के हम दो बेचारे थकियारे दुखियारे भाई बहन जा रहे हैं कुछ अच्छा खाने के लिए, मीठा खाने के लिए। भाई तब बेकार वुड फायर पिज्ज़ा था, बेस गए थे हम, हमने सोचा वुड फायर पिज्ज़ा खाएंगे। मेरे को पता है वुड फायर पिज्ज़ा बहुत ही अमेजिंग होता है, उसने वुड फायर पिज्ज़ा पर टमाटर प्याज डाल के दे दिया यार, इतना बकवास। एक एक दो दो बाइट खा के हम सारा छोड़ के आए, आँख लगा दी पैसे को, भूल गंदा था। पोटैटो वेजीज भी नहीं खाए गए, इतना बड़ा बाउल चक के दे दिया हम दो इंसानों को। फिर हम पैक करा के ले आए। क्या कहना चाहोगे? बहुत बेकार एक्सपीरियंस था। और कहो। पैसे बर्बाद हो गए। और कहो। बस अब मूड ठीक करने के लिए कुछ मीठा खाते हैं। क्या खाओगे? पैनकेक्स पैनकेक पार्लर यही। तो
गाइस हमने सोचा जिंदगी में और कुछ अच्छा होना हो, हम मसाज ही ले लेते हैं। तो इधर है मसाज चेयर्स, ऐसे ही हम फोकट में सोच रहे हैं थोड़ी देर मसाज ले लेते हैं। ओहो हो, मस्त मज़े आ रहे हैं भाई, मस्त मज़े आते हैं इस पर। बढ़िया मसाज मिल जाती है, फुल बॉडी मसाज, 10-10 मिनट्स की मसाज ले लिया हमने। और ओहो हो, बहुत ही अमेजिंग मसाज थी भाई, मज़ा आ गया, मस्त मज़े आए तुम्हें? बहुत मज़े आए। All right, you guys, that's about it for today's video. Thank you so much for watching this one. I'll see you all in my next video. Till then, take care. Lots and lots of love from Melbourne. Bye.